Good morning, students. Welcome you to e-learning class of Aarti Montessori Academy. So, students, we are doing your English work, and in English, we are learning sounds of different vowels. So, last video lecture में I told you about the A sound or about the vowels. So, how many vowels are there? 5 vowels. कौन कौन से हैं? A, E, I, O, U. So we are doing this sound. A sound के जो different words हैं जो मिलके बनते हैं A से, तो उनको हम स्टडी करने वाले हैं. तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने A और T से जो एट बना था उससे रिलेटेड ये 4-5 लेटर्स वर्ड्स जो हैं हमने किए थे, और आपने भी उनसे रिलेटेड कुछ और वर्ड्स भी किए होंगे. तो आज हम करेंगे ए और एन जो है इनसे बनने वाले कुछ वर्ड्स. सो लेट्स स्टार्ट विद मी. सो आप उसी पेज पे भी कर सकते हैं अगर इस तरीके से आपने पेज बनाया है, और यू कैन डू इन डिफरेंट पेज जहाँ पे आप ए एन के साथ में भी ये वर्ड्स कर सकते हैं. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. So what is this? This is A and an. A and an. So बताइए क्या बना? A says a, N says न, an. क्या बना? An. क्या साउंड बन रहा है ये? An. तो अब an से क्या क्या वर्ड्स बन सकते हैं उसको हम देखते हैं. So I write here A and an. तो अब ये तो क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहा है? एन का. अब इसके आगे हम कुछ और वर्ड लेटर लिखकर न्यू वर्ड्स जो हैं वो प्रोड्यूस कर सकते हैं. ठीक है. सो ये साउंड प्रोड्यूस कर रहा है एन का, और अब हम एक लेटर ऐड करेंगे. सो मैं यहाँ लेटर ऐड कर रही हूँ एम. ठीक है. सो नाउ यू टेल मी कि एम सेज, व्हाट सेज एम? एम का साउंड क्या होता है? एम का साउंड होता है म. क्या साउंड होता है? म. तो अब इसको ऐड करके हम स्टडी करेंगे, पढ़ेंगे. म एन मैन. म एन मैन. मैन. ठीक है. तो इस तरीके से अगर आप ज्वाइन करके रीड करेंगे तो आपको स्पेलिंग्स बहुत इजीली रीड करनी आ जाएगी और आप स्पेलिंग बनाना भी सीख जाएंगे. ठीक है. तो ये ए और एन जो है वो तो एन का साउंड ही प्रोड्यूस कर रहे हैं. तो चलिए एक नया लेटर लिखते हैं. सो आई रॉट हियर व, वी. ठीक है. सो वी सेज व, वी सेज व. सो व एन वैन. व एन वैन. राइट. सो नेक्स्ट फिर लिखते हैं ए एन. चलिए अब लिखते हैं हम एक और लेटर, दैट इज सी. ठीक है. सो व्हाट सेज सी? क. सी सेज क. सी सेज क एन. क एन कैन. कैन. क्या बना ये? सी ए एन कैन. सी ए एन कैन. चलिए एक और लेटर लिखते हैं हम. एन तो बन ही रहा है. ठीक है. सो आई रॉट हियर पी. ठीक है. सो अब बनाइए पी सेज प. पी सेज प एन. प एन पैन. पैन. क्या बना? पैन. चलिए अब इस बार रिपीट करते हैं. एम ए एन मैन. अब इसको ज्वाइन करके पढ़िए. अब देखिए म ए न. म ए न मैन. मैन. फिर देखिए वो ए न. वो ए न वैन. क ए न. क ए न कैन. प ए न पैन. ठीक है. तो इसी तरीके से आप कुछ और वर्ड्स भी बना सकते हैं. जैसे आपने ए टी के बनाए थे वैसे ही ए एन के भी कुछ और वर्ड्स आप अपनी इच्छा से जिनका मीनिंग हो वो बना सकते हैं और अपने असाइनमेंट के अंदर सेंड करेंगे. ओके स्टूडेंट्स. तो इसी तरीके से हम आगे भी
ए का साउंड ही कंटिन्यू रखेंगे, कुछ और वर्ड्स हम सीखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन इस पेज को आप अच्छे से कंप्लीट करेंगे, अपनी नोटबुक में लिखेंगे इंग्लिश की, और उसको असाइनमेंट के अंदर सेंड भी करना है। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।